अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 की। ये ब्लैक कलर में है। कलर्स की वीडियो ऑलरेडी मैंने बना दी है, आप चैनल पर देख सकते हैं। अब हम आपके लिए नोट 10 की अनबॉक्सिंग करेंगे ब्लैक कलर में। एयरलिंक की वारंटी में है ये, और इसके साथ हमें फ्री पावर बैंक मिला है जो कि वायरलेस पावर बैंक है। ये भी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। और ये नोट 10 का बॉक्स है, ये ऑफिशियल प्रोडक्ट है पाकिस्तान के लिए जो कि वारंटी में आई है। साथ हमें वारंटी कार्ड मिला है। इसकी जो वारंटी है वो ऑनलाइन है, और ये साथ प्रीमियम कार्ड है। और ये जनाब बॉक्स है मोबाइल का। चलें जी, ओपन करते हैं हम बॉक्स और आपको मोबाइल दिखाते हैं। तो व्यूअर्स, ये हमारी शॉप है AA मोबाइल सैमसंग ब्रांड आउटलेट, शॉप नंबर 1011 फर्स्ट फ्लोर ट्रस्ट प्लाजा सरगोदा। आपने कोई भी मोबाइल लेना हो, चेक करना हो, तो हमारे पास मोबाइल्स की तमाम वैरायटी दस्तयाब है। आप हमारी शॉप विज़िट कर सकते हैं। शॉप का एड्रेस आपकी स्क्रीन पर है। AA मोबाइल सैमसंग आउटलेट। वापस आते हैं अपनी नोट 10 की तरफ और बॉक्स ओपन करके दिखाते हैं कि फ़ोन कैसा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो इसकी ये सील्स थी वो हमने ओपन करी हैं, और जो इसकी एयरलिंक की वारंटी थी वो पहले हमने इसका रैपर रिमूव कर दिया है। और अब हम आपको दिखाते हैं खूबसूरत सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 ब्लैक कलर के अंदर। तो व्यूवर्स, यहाँ पे मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 एंड नोट 10 प्लस दोनों के अंदर बिल्कुल सेम कलर्स आए हैं, जिनकी वीडियो ऑलरेडी चैनल के ऊपर अपलोड हो चुकी है। आप विज़िट करके देख सकते हैं, लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है। तो आते हैं एसेसरीज़ की तरफ और आपको दिखाते हैं कि सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 में आपको क्या क्या एसेसरीज़ मिलती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलता है सुपर फास्ट चार्जर, जो कि 45 वाट का सुपर फास्ट चार्जर है, जिससे आप अपने मोबाइल को जल्द से जल्द चार्ज कर सकते हैं। उसके साथ आपको यहाँ पे मिलता है एक जैक, जो कि टाइप A टू टाइप C का जैक है, जिससे आप USB लगा सकते हैं, अपने मोबाइल में कुछ भी कनेक्ट कर सकते हैं। और उसके साथ आपको मिलती है चार्जिंग केबल, जो कि टाइप C टू टाइप C की केबल है। उसके साथ आपको मिलते हैं AKG की हेडफोन्स, जो कि टाइप C का जैक है, जिसमें क्योंकि सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 में आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता। अगर आप दोनों चीज़ें साथ यूज़ करना चाहते हैं, हैंड फ्री और चार्जर, तो आपको डोंगल लेनी पड़ेगी। मेरा सजेशन है आप ब्लूटूथ एयरफोन्स यूज़ करें। नोट 10 का जो स्क्रीन साइज़ है वो 6.3 इंचेस है, और यहाँ स्क्रीन पे आपको छोटा सा होल मिलता है जो कि इसका कैमरा है। स्क्रीन के अंदर ही इसका अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जो कि अंडर स्क्रीन है। नीचे आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता। USB टाइप C का जैक है, स्पीकर है और S पेन है। नोट 10 में आप 2 सिम यूज़ कर सकते हैं। नोट 10 की जो रैम है वो 8 GB है, और स्टोरेज जो है वो 256 GB है। एक ख़ास बात, इसमें आप SD कार्ड यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन परेशानी की बात नहीं है। आपके पास 256 GB की स्टोरेज है, तो इट्स एनफ। यहाँ नोट 10 की आपको बैटरी मिलती है 3500 मिलियन एम्पेयर पावर की, लेकिन परेशानी की बात नहीं है, बहुत अच्छी बैटरी है। इसके साथ सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 के साथ हमें बहुत ही अमेजिंग गिफ्ट मिला है, जो कि है ये वायरलेस बैटरी पैक। आपको दिखाते हैं कैसा है। अनबॉक्सिंग तो बहुत से लोगों ने की, लेकिन ये किसी ने नहीं दिखाया। मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो सब्सक्राइब तो बनता है। तो देखें जी, आप यहाँ पर सैमसंग गैलेक्सी नोट 10 के साथ आने वाला फ्री वायरलेस पावर बैंक, ये हमने प्री ऑर्डर बुक करवाया था, इस वजह से हमें मिला है। आपको मिलता है या नहीं, इसके बारे में अभी कुछ नहीं कह सकते। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अमेजिंग 10,000 मिलियन एम्पेयर पावर का फास्ट चार्जिंग करने वाला पावर बैंक, जो कि टाइप C का है, और इससे आप वायरलेस भी अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं। तो लेट्स ट्राई कि ये कैसा है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा जैसे हमने फ़ोन पावर बैंक के ऊपर रखा, ये इजीली कनेक्ट हो गया। ओह वाओ, ये तो अमेजिंग फास्ट चार्जिंग कर रहा है, फास्ट वायरलेस चार्जिंग। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।